نحمده ونصلي على رسوله الكريم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الرؤوف الرحيم انتہائی محترم حاضرین اور ناظرین اکرام, جیسا کہ پہلے بھی اس بات کے بارے میں آگاہی دی گئی ہے کہ فہم دین آن لائن کورس اسلامی روحانی مشن کے زیر انتظام کرایا جا رہا ہے, اور اس سلسلے میں آج کا جو درس ہے وہ درس فقہ ہے, اور آج کی ہماری پہلی کلاس ہے جس میں ہم آپ کو فقہ کے حوالے سے آگاہی دیں گے, اور آج کا جو ہے ہمارا بنیادی کلاس کا مقصد وہ ہے فقہ کا تعارف. سب سے پہلی چیز جو ہے بنیادی آپ کو جو سمجھنا ہوگی, چونکہ ہم سب دین اسلام کے پیروکار ہیں اور دین اسلام میں علم دین کو بڑی اہمیت حاصل ہے, تو حاضرین جس طرح آپ کے سامنے میں نے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے, اللہ رب العزت قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اللہ پاک نبی پاک علیہ السلام کے توسط سے یہ بات ارشاد فرماتا ہے کہ آپ پوچھئے کیا کبھی برابر ہو سکتے ہیں علم والے اور جاہل؟ تو علم والے اور جاہل کبھی بھی ایک دوسرے کے برابر نہیں ہو سکتے, اور ان دونوں میں کیا فرق ہے جس کو اللہ پاک نے علم عطا فرمایا ہے؟ قرآن کریم میں ہی اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر یوں فرمایا وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جس کو علم فقہ دیا گیا, دین کا علم دیا گیا, اس کو خیر کثیر دی گئی. ناظرین آپ دیکھیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے خیر کثیر کا جو لفظ استعمال فرمایا کس بات پر, کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے فقہ کا علم عطا فرمایا. تو سب سے پہلے اس بات کو میں آپ تمام کے سامنے بیان کرنا چاہوں گا کہ ہم جو دین کا علم حاصل کریں, علم دین حاصل کریں, بار بار آپ نے سنا ہوگا علم دین حاصل کریں, اس کی فضیلت کیا ہے؟ ہم اگر یہ علم دین حاصل کرتے ہیں تو آیا کہ اس علم دین کو حاصل کرنے کے لیے, جس طرح میں نے ابھی قرآن کریم کی آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, اسی طرح نبی پاک علیہ السلام کے ارشادات کی روشنی میں ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے کہ علم دین کی فضیلت کیا ہے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مَن یرید اللہ بہ خیر یفقہ فی الدین او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے, حاضرین ذرا اس بات پر غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کا علم عطا فرماتا ہے. تو نبی پاک علیہ السلام نے اس بات کو واضح فرمایا کہ جو لوگ علم دین کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں, اس کے لیے اپنا وقت لگاتے ہیں, یہ ان لوگوں میں شامل ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا ہے. تب ہی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اس رستے کو آسان فرمایا کہ وہ دین کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. حاضرین آپ ذرا غور کیجئے کہ جو لوگ علم دین کو حاصل کرتے ہیں ان کی فضیلت کیا ہے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا علم سیکھو کہ اس کا سیکھنا خوف الہی ہے, اس کی جستجو عبادت ہے, اس کا درس دینا تسبیح ہے, اس کا بحث کرنا جہاد ہے, اور کسی ایسے کو سکھانا جو نہ جانتا ہو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خیرات کرنا ہے. اتنی فضیلتیں ایک ہی عمل میں جمع ہو گئی. آپ ذرا غور کیجئے یہ ساری فضیلتیں, یہ ساری رحمتیں اور برکتیں ایک عمل میں جمع ہو گئی, اور وہ ہے علم دین حاصل کرنا. دوسری حدیث پاک ہے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دین کے علم کا ایک باب سیکھنا 100 رکعت نوافل پڑھنے سے بہتر ہے, اور علم وہ خزانہ ہے جس کی کنجیاں ہیں سوال.
नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया कि पस तुम इल्म का सवाल करो कि इसमें चार तरह के लोगों को नेकियां दी जाती हैं, अजर अता किया जाता है। नंबर एक, सवाल पूछने वाले को। हाजरीन मोहतरम, हमारे इस दर्स का और इस हमारी क्लास का फॉर्मेट जो है वो यही है कि पहले आपको आगाही दी जाए और फिर हम अपने नाजरीन के जो हैं कुछ सवालात के जवाबात भी दें। तो सवाल पूछना, सवाल करना, ये वो है जो जिसने साइल सवाल किया है अल्लाह ताला सबसे पहले इसको अजर अता फरमाता है। दूसरा, जवाब देने वाला यानी आलिम। पहला हो गया तालिब इल्म, जिसने इल्म को तलब करने के लिए कुछ पूछा, और दूसरा वो आलिम जिसने इसका जवाब दिया। अल्लाह इनको दोनों को नेकियां अता करता है। तीसरा, जिसने इनकी गुफ्तगू को सुना, मुराद हम जमात, हम क्लास या उस हम मजलिस, कि जब किसी ने पूछा सवाल, आलिम ने उसका दिया जवाब और फिर लोगों ने भी उस गुफ्तगू को सुना, तो यानी जितने अफराद उस मजलिस में शामिल हैं उन तमाम को भी इस अजर में शामिल किया जाता है। और आप हैरान होंगे इस बात से कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चौथा तबका जिन्हें सवाब दिया जाता है ये वो लोग हैं जो इन लोगों से यानी इल्म का सवाल करने वाला, इल्म का जवाब देने वाला और इन बातों को सुनने वाला जो इन लोगों से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह ताला इसका अजर उन्हें भी अता फरमाता है। मोहतरम हाजरीन और नाजरीन इकराम, एक हदीस पाक में और आपकी खिदमत में रखना चाहूँगा जिससे आपको अंदाज़ा हो कि ये कोई आम अमल नहीं जिसके लिए हम जमा हैं। जितने हमारे सामीन इसको देख रहे हैं, समाअत कर रहे हैं, और नाजरीन जो देख रहे हैं, मैं उन तमाम की खिदमत में ये बात अर्ज़ करूँगा कि आप ये जो प्रोग्राम हमारे साथ बैठे हुए देख रहे हैं, आप इस बात को समझ लीजिए कि आप कितना अजीम काम कर रहे हैं, कितनी बरकतों वाला काम कर रहे हैं। आप दीन की इस काम के अंदर आप हमारे साथ जुड़ गए हैं, चूंकि ये ऑनलाइन कोर्स हो रहा है, पूरी दुनिया के अंदर इसको टेलीकास्ट हो रहा है और हर जगह से लोग हमारे साथ एक तरह से शामिल हो गए हैं, जुड़ गए हैं और वो इस बात को सुन रहे हैं। तो आप इस बात का अंदाजा लगाएं कि हजरत अबू जर रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि इल्म की मजलिस में हाजिर होना, आप ऑनलाइन इस क्लास को अटेंड कर चुके हैं, आप हमारे साथ मौजूद हैं, आप देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं। अब जरा इस अमल की फजीलत का अंदाजा आप इस बात से लगाएं कि हजरत अबू जर रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि इल्म की मजलिस में हाजिर होना, हजार रकत नवाफिल पढ़ने, हजार बीमारों की इयादत करने और हजार नमाज जनाजा में शिरकत करने से अफजल है। तो हाजरीन मोहतरम, वो वक्त जब बंदा इल्म दीन के लिए अपना मुख्तस करता है, एक इस वक्त को रखें और दूसरे वो औकात जिसमें एक बंदा नवाफिल अदा कर रहा है, हालांकि है वो भी नेकी का काम, है ये भी नेकी का काम, लेकिन फजीलत और बरतरी इस बात की आई है कि इल्म दीन की मजलिस में हाजिर होना, 100 रकत नवाफिल पढ़ने, 1000 रकत नवाफिल पढ़ने, 1000 बीमारों की इयादत करने और 1000 नमाज जनाजा में शिरकत करने से अफजल है। तो आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं जो काम इस वक्त मैं और आप सर अंजाम दे रहे हैं वो अल्लाह पाक की तरफ से रहमतों और बरकतों और नेकियों का खजाना है जिसको हमने इकट्ठा करना है। इसी तरह हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अगर मैं एक मसला सीखूं तो ये मेरे नजदीक पूरी रात शब बेदारी से बेहतर है। एक तरफ एक मसला सीखना और दूसरी तरफ पूरी रात इबादत में लगे रहना। तो ये वो सहाबा इकराम हैं जिन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलाम की सोहबत से दीन को समझा है, और असल में हकीकत तो दीन किन के पास है और इन्हीं के तवस्सुत से तो आज हम तक ये दीन पहुंचा है। तो हाजरीन मोहतरम, जरा गौर कीजिए कि आप क्या फरमा रहे हैं, इल्म का यानी एक मसला सीखना, दीन का एक मसला सीखना पूरी रात शब्बेदारी से बेहतर है। तो आपको बाखूबी इस बात का अंदाजा हो गया होगा कि इल्म दीन एक फजीलत रखने वाला अमल है और इस अमल के अंदर जो है हमारा शामिल होना,
हमारी बाकी नवाफिल इबादात के ऊपर फजीलत रखता है। आ चुके हमारी फिका की पहली क्लास है और फिका की इस पहली क्लास के अंदर हम आपको फिका के हवाले से एक तारुफ देना चाहते हैं। कुछ बुनियादी इस्तिलाहात हैं जिनका आम तौर पर इस्तेमाल होता है, लोग सुनते हैं, उलमा इकराम उसका जिक्र करते हैं, लेकिन अगर उससे आगाही ना हो तो बसा औकात हम उस बात को समझ नहीं पाते। सबसे पहली चीज आप ये समझ लीजिए कि फिक से क्या मुराद है। फिका जो हम आम तौर पर लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, इसका लुगवी माना है किसी चीज को खोलना और उसको वाजे कर देना, किसी चीज को खोलना और उसको वाजे कर देना, इसको हम लुगवी माना है फिक के। और इसी तरह फकी का लफ्ज आपने सुना होगा, फकी वो आलिम दीन होता है जो इन बातों को वाजे करता है, इन बातों को खोलता है, ये अहकाम लोगों के ऊपर आसान करता है, उनको समझाता है और उनके लिए सहल सूरत में आसान शक्ल में उनके सामने बयान कर देता है, वो फकी होता है। तो फिका की इस्तिलाही तारीफ ये हुई कि शरीयत के असली अहकाम या फरोई अहकाम को दलाइल से जानने का नाम फिका है। अब यहां आपने दो इस्तिलाहात को सुना, असली अहकाम फरोई अहकाम, इससे क्या मुराद है। तो असली अहकाम जिनका ताल्लुक एतकाद से हो, आप समझ लीजिए हम इस्तिलाहात पर बात कर रहे हैं, असली अहकाम से मुराद वो हमारे एतकाद या हमारा अकीदा या हमारे ईमान से ताल्लुक रखने वाली बातें हैं, ये असली अहकाम कहलाते हैं। और दूसरा फरोई अहकाम जिनका ताल्लुक इबादत से है, जैसे नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, हम जब इन पर बात करेंगे तो ये फिर यानी असल में फरोई अहकाम कहलाएंगे। तो असली अहकाम से मुराद अकाइद पर बात करना और फरोई अहकाम से मुराद इबादत पर बात करना। इसी तरह से आपने अमूमन ये लफ्ज़ सुना होगा कि जी दलाइल, ये बात फलां दलील से है, इस पर ये दलील है। तो हाजरीन और नाजरीन इकराम, आपकी खिदमत में मैं ये बात वाजे कर दूं कि दलाइल से शरीयत इस्लामिया में क्या मुराद होती है। हम जब हम लफ्ज़ दलाइल की बात करें या दलील की बात करें तो इससे मुराद क्या होगी। दलाइल जो है वो चार तरह के हैं। पहली दलील जो है वो कुरान करीम है, यानी किसी बात का कुरान पाक से साबित हो जाना, ये हमारे लिए दलील अव्वल है, पहली दलील है। दूसरी दलील जो है वो हदीस है, कि किसी बात का सही हदीस से साबित हो जाना, ये हमारे लिए दलील का दर्जा रखता है कि फिर इसके ऊपर कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं रहती। तीसरा जो दलाइल का जो तीसरी दलाइल में से जो तीसरा हिस्सा है वो है इजमाए उम्मत, के जितने भी हमारे अकाबरीन हैं, उलमा हैं, उन तमाम का किसी मसले पर किसी बात के ऊपर इजमा हो जाना, यानी मुत्तफिक हो जाना और तमाम का एक बात को कबूल कर लेना, वो भी हमारे लिए दलील की हैसियत रखता है। और चौथा है कयास, के मुश्तहिद जो है, जो साहिब जो इज्तिहाद करने के मनसब पर फायज होते हैं, वो कयास करते हैं जिसके, और कयास भी कुरान हदीस और सुन्नत उन तमाम चीज़ों को मलहूज़े खातिर रखते हुए, तो उनका कयास भी हमारे लिए दलील का दर्जा रखता है। तो हमारे लिए चार दलाइल हुए, कुरान, हदीस, इजमाई उम्मत और कयास, ये चार चीज़ें जो हैं हमारे लिए दलाइल का दर्जा रखते हैं। फ़राइज़ का इल्म हासिल करना, ये बात काबिल तवज्जो है, मैं फिर इसे दोहरा दूँ, फ़राइज़ का इल्म हासिल करना फ़र्ज है, ये शरीयत इस्लामिया का असूल है कि दीन इस्लाम में जिन अहकाम को फ़र्ज डिक्लेयर किया गया है, जैसे नमाज फ़र्ज है, रोज़ा फ़र्ज है, ज़कात फ़र्ज है, तो जो अहकाम फ़र्ज करार दिए गए हैं उनका इल्म सीखना भी फ़र्ज है। तो मालूम क्या चला कि नमाज के लिए नमाज का इल्म सीखना भी फ़र्ज है। रोज़ा रख रहे हैं, रोज़ा रखना फ़र्ज, लेकिन रोज़े के मसाइल सीखना भी फ़र्ज है। तो फ़राइज़ का इल्म सीखना फ़र्ज है, वाजिबात का इल्म सीखना वाजिब है। और हम में से अवामुन नास आम तौर पर अमल तो करती है, नमाज लोग बचपन में देख लेते हैं किस तरह नमाज पढ़ी जा रही है,
या मस्जिद में सिपारा पढ़ने के दौरान नमाज याद करा दी जाती है, और फिर हम चूँकि बचपन से बड़ों को देख कर नमाज पढ़ने लग जाते हैं, तो बसा औकात हम 50-50, 60-60 साल की उम्र हमारी हो जाती है और हम नमाज तो कहीं ना कहीं पढ़ते ही आ रहे होते हैं। या तो हम पक्के नमाजी होते हैं या हम नमाज तो पढ़ते ही हैं, लेकिन कभी भी हमने नमाज को इस तौर पे नहीं सीखा कि नमाज का इल्म सीखना भी फ़र्ज है। रोज़ा तो रखते हैं, हम रोज़ा रखते आ रहे हैं बचपन में, नाबालिग बच्चे भी रोज़ा रखते हैं, माँ बाप उनको भी मोटिवेशन देने के लिए वो रोज़ा रखवाते हैं, उनमें रोज़े की ताकत भी होती है, रोज़ा भी रख लेते हैं, हालांकि रोज़ा फ़र्ज भी नहीं था। लेकिन रोज़े के इल्म को हासिल करने में हम सुस्ती और काहली करते हैं और हम इससे दूर रहते हैं। और याद रखें, शरीयत इस्लामिया का असूल यह है कि इल्म इमाम है, इल्म इमाम है और अमल इसके ताबे है। मालूम क्या चला कि अगर इल्म होगा तो अमल दुरुस्त होगा, और अगर इल्म नहीं तो फिर अमल की सेहत इसका कोई यानी ये ख़राब हो सकती है या ये अमल ख़राब हो सकता है, ये अमल आपका दुरुस्त नहीं होगा। और जब अमल दुरुस्त नहीं होगा तो फिर जो अमल हमने किया है वो बज़ाहिर तो हम नेकी करके जा रहे हैं, लेकिन इल्म दीन ना होने की वजह से वो अमल बसा औकात हमारे लिए सिर्फ मुशक्कत रह जाता है। तो हाजरीन, इस बात का आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि इल्म दीन हासिल करना ये लाजिम है। और एक हदीस पाक बड़ी मशहूर जो आप सुनते रहते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तलबल इल्म फरीदतुन अला कुल्ले मुस्लिमिन व मुस्लिमा, दीन का इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज है। तो इसी बात की वजाहत आपके सामने की गई है कि फ़राइज़ का इल्म सीखना फ़र्ज है, वाजिबात का इल्म सीखना वाजिब है, सुन्नत का इल्म सीखना सुन्नत के दर्जे पर है। तो हमें इस मामले में हरगिज़ हरगिज़ कोताही नहीं करनी चाहिए। इसी तरह से अब हम इस्तिलाहात पर बात कर रहे हैं। अभी आपने इस बात को सीख लिया, दलाइल चार तरह के होते हैं, और ये बात भी आपकी समझ में आ गई कि असली अहकाम से क्या मुराद है और फ्रोई अहकाम से क्या मुराद है। अब हम बात करते हैं अहकाम पर। ये बार बार आप लफ्ज सुन रहे हैं, ये अहकाम से क्या मुराद है। अहकाम की दो किस्में हैं, ये दो तरह के हैं। एक अहकाम अमर कहलाता है और एक नहीं। आम तौर पे आपने लफ्ज सुना होगा अवामिर व नवाही, या करने वाले ना करने वाले, मुस्बत या मनफी, और ये दोनों हुक्म वाज़े हैं। शरीयत इस्लामिया में कुरान और हदीस की रोशनी में इस बात की वजाहत मुकम्मल मौजूद है कि ये काम करने हैं और ये काम नहीं करने। तो करने वाले ये अमर है कि करना है, हुक्म है, करो। और दूसरा जो है नहीं, यानी इससे मना किया गया है कि आपको ये काम नहीं करने। जो मुस्बत अहकाम है, अब इसको मज़ीद अगर हम क्लासीफाई करें, मज़ीद आगे इसकी तकसीम करें, तो मुस्बत अहकाम के फिर आगे दर्जा बंदी है। उसमें से एक कहलाता है फ़र्ज। आप आम तौर पर यह लफ्ज़ तो बड़ा फेमस है, आप सुनते हैं फ़र्ज, भाई ये फ़र्ज है, भाई फ़र्ज है, फ़र्ज। आप फ़र्ज लफ्ज़ जो बार बार सुनते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लफ्ज़ फ़र्ज से शरीयत इस्लामिया में क्या मुराद है। फ़र्ज से मुराद है कि वो अमल जो दलील कतई से साबित हो, यानी कुरान पाक की नस से वो साबित हो, या कुरान पाक की आयत से उसका वाज़े हुक्म मौजूद है, तो ऐसा हुक्म उसको हम अहकाम की कैटेगरी के अंदर फ़र्ज कहते हैं, ये फ़र्ज कहलाता है। दूसरा जो है, अब फ़र्ज भी आगे जाके इसकी दो अकसाम हैं, फ़र्ज भी दो तरह के हैं। एक को कहते हैं फ़र्ज ऐन और दूसरा कहलाता है फ़र्ज किफाया। आपने आमतौर पर ये लफ्ज भी सुने होंगे। फ़र्ज ऐन किसे कहते हैं? फ़र्ज ऐन से मुराद जो है वो ये है कि जो हर मुकल्लिफ पर करना लाजिम है, यानी हर शख्स के ऊपर फ़र्दन फ़र्दन वो अमल करना लाजिम है। जैसे फ़र्ज नमाज, एक शख्स दूसरे की तरफ से नमाज अदा नहीं कर सकता, उसको नमाज खुद ही अदा करनी है। रोज़ा फ़र्ज ऐन है, रोज़ा भी फ़र्ज ऐन है कि मेरा रोज़ा मेरी जगह ना मेरा भाई रख सकता है, ना मेरी औलाद रख सकती है, ना मेरे वालिद मोहतरम रख सकते हैं, या मैं अपने वालिद साहब की जगह रोज़ा नहीं रख सकता,
मेरा फर्ज रोजा तभी अदा होगा जब मैं अपने बदन से उस फर्ज रोजे की अदायगी करूंगा, तो वो रोजा अदा होगा। ये कहलाता फर्जे ऐन, जो हर मुकल्लिफ पर करना लाजिम है और इसका मुतबादिल नहीं है। दूसरा कहलाता है फर्ज किफाया। फर्ज किफाया इससे मुराद है कि अगर चंद अफराद उस अमल को कर लें तो तमाम की तरफ से वो अमल अदा हो जाता है। जिसकी बेहतरीन मिसाल हमारे सामने नमाज जनाजा की है। आपने देखा होगा जब नमाज जनाजा होता है तो नमाज जनाजा में लोग नमाज अदा करते हैं, तो नमाज जनाजा फर्ज किफाया है। इससे मुराद क्या है? जिस बस्ती में, जिस मोहल्ले में किसी का इंतकाल हुआ है तो मैयत की नमाज जनाजा पढ़ना सबके लिए फर्ज है, लेकिन यह फर्ज किफाया है। और इस फर्ज किफाया से मुराद क्या है? इससे मुराद यह है कि अगर पूरी बस्ती के लोग उसकी नमाज में शामिल ना हो सके, लेकिन मोहल्ले के चंद अफराद मिलकर अगर उस नमाज को अदा कर लें तो वो फिर तमाम की तरफ से वो अमल जो है वो अदा हो जाता है। ये फर्ज किफाया कहलाता है। इसी तरह से हमारे पास जो हमने आपके सामने तरतीब रखी है, इस तरतीब में फर्ज के बाद अहकाम में जो दूसरी बात है वो है वाजिब। वाजिब क्या होता है? ये लफ्ज भी बड़ा फेमस है, आप इस बारे में सुनते रहते हैं, ये वाजिब है, ये फर्ज है, ये वाजिब है। वाजिब कहते हैं जो दलील जन्नी से साबित हो, उस अमल को कहा जाता है वाजिब। देखिए एक बात जहन में रखें कि जब हमने फर्ज के बारे में बात की थी तो हमने कहा था दलील कतई से साबित हो। अब दलील कतई का मतलब यह है कि वाज़े हुक्म, किसी किस्म की एम्बिग्यूटी या इबहाम नहीं होना चाहिए। वाज़े हुक्म, जैसे नमाज, वाज़े हुक्म है नमाज कायम करो, इसमें कोई इबहाम नहीं आ रहा कि इससे मुराद नमाज है या इससे मुराद रोजा है या इससे मुराद कोई और इबादत है। वाज़े हुक्म मौजूद है। लेकिन दलील जन्नी जो है, इससे मुराद उलमा इकराम ये लेते हैं कि जिसके हुक्म में दो राय हो सकती है और जन कायम किया जा सकता है, गालिब गुमान। तो ऐसे अहकाम जो हैं जिनमें जन मौजूद हो, कोई गुमान भी आ सकता है, वाजे नहीं है, कतई नहीं है, तो ऐसे हुक्म के लिए लफ्ज इस्तेमाल करते हैं दलील जन्नी। और इससे मुराद यह है कि भाई ये अमल जो है हुक्म में वाजिब के दर्जे पे चला जाता है। फर्ज का इनकार करने वाला वो काफिर हो जाता है, लेकिन किसी वाजिब का इनकार करने वाला फासिक व फाजिर तो है, हम उसको काफिर डिक्लेयर नहीं करते। ये भी एक फर्क मौजूद है। वाजिब के बाद जो है अगली जो किस्म है अहकाम की, वो है सुन्नत। सुन्नत जो है इसका लघवी माना है तरीका, आदत। ये इससे मुराद सुन्नत से आम तौर पे लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, ये सुन्नत है, तो इससे मुराद इसका अपना लघवी माना है आदत या तरीका। और इस्तिलाही इससे मुराद क्या है? इसका इससे मुराद यह है कि वो काम जो हजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इख्तियार किया, जिसको आपने अपनी जिंदगी में अपनी आदत बना ली, तो वो नबी पाक अलैहिस्सलाम की आदात मुबारका या नबी पाक अलैहिस्सलाम का तरीका मुबारका, उसको हम कहते हैं सुन्नत। सुन्नत की भी जो है दो तरह की किस्में हैं, एक सुन्नत मुअक्कदा कहलाता है, एक सुन्नत गैर मुअक्कदा कहलाता है। सुन्नत मुअक्कदा क्या है? सुन्नत मुअक्कदा से मुराद यह है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जिस अमल को आपने उस पर यानी हमेशगी रखी या आपने कसरत फरमाई, यानी आपने उस काम को छोड़ा नहीं। जिस तरह नबी पाक अलैहिस्सलाम नंगे सर नहीं घूमते थे, यह नबी पाक अलैहिस्सलाम की आदत मुबारका है। तो इसी तरह से जिसको आपने अपने लिए कायम रखा, उसमें हमेशगी रखी या कसरत फरमाई, तो उसको हम कहते हैं सुन्नत मुअक्कदा। और दूसरा है सुन्नत गैर मुअक्कदा। इससे मुराद क्या है? जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने किसी अमल को कभी किया और फिर कभी कभार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस अमल को जो है वो छोड़ भी दिया, तो ऐसा अमल जो है वो नबी पाक अलैहिस्सलाम की आदत मुबारका तो है, लेकिन चूंकि आपने उसके ऊपर कसरत नहीं फरमाई तो ये सुन्नत गैर मौकेदा है। तो ये हमारे पास अहकाम की तीसरी किस्म है। अहकाम की चौथी किस्म है नफिल।
नफिल का लफ्ज़ भी बड़ा फेमस है, आम तौर पे नवाफिल अदा किए जाते हैं, ये नफली अमल है, ये बातें जिक्र की जाती हैं। तो नफिल जो है उससे लुगवी माना है उसका ज़्यादती, यानी किसी अमल के ऊपर बढ़ा हुआ अमल। भाई फ़र्ज़ अदा कर लिए, वाजिब भी अदा कर लिया, अब फ़र्ज़ और वाजिब की अदायगी के साथ जो थोड़ा बढ़ा हुआ अमल है वो है नवाफिल, नफली अमल। और जिस तरह आपने देख, आपका मामूल है और आप भी अदा करते हैं कि जब आप नमाज़ें अदा करते हैं तो हर नमाज में हमारे पास बाज़ नमाज़ों के अंदर नवाफिल भी तरतीब के साथ मौजूद हैं। ज़ोहर की नमाज़ अदा करें उसमें भी नफिल है, इसी तरह अगर आप मगरिब की नमाज़ अदा करें नफिल हैं, इशा की नमाज़ अदा करें नफिल हैं, और बहुत सारी नफली इबादात का जिक्र है। तो नफिल से मुराद ज़रूरी नहीं कि वो नफिल नमाज ही हो, नफली अमल से मुराद ये है कि जिसको करने से सवाब हो, अल्लाह पाक की तरफ से अजर अता किया जाता हो, और अगर उस अमल को ना किया जाए तो बंदा गुनाहगार भी नहीं है। तो ये अमल जो है या ये अहकाम की किस्म जो है इसको हम कहते हैं नफिल। तो नाजरीन चार तरह की अहकाम की किस्म आपके सामने बयान की, हम इसको एक मरतबा फिर दोहरा लेते हैं। अहकाम चार तरह के, पहला फ़र्ज़, फिर फ़र्ज़ में भी दो तरह की किस्में, फ़र्ज़ ऐन फ़र्ज़ किफ़ाया, फ़र्ज़ ऐन जो हर एक के लिए ज़रूरी है, और फ़र्ज़ किफ़ाया उसे कहा जाता है कि चंद अफराद अगर मिल के कर लें और उससे वो फ़र्ज़ अदा हो जाए, और हर एक के लिए जुदा जुदा अदा करना ज़रूरी ना हो, तो हम कहते हैं कि ये फ़र्ज़ किफ़ाया है। दूसरी किस्म हमने ज़िक्र की वाजिब, वाजिब जो है वो दलील ज़न्नी से साबित हो, फ़र्ज़ जो है फ़र्ज़ दलील कतई से साबित है और वाजिब दलील ज़न्नी से साबित है। और ये तीसरी किस्म जो अहकाम की है वो है सुन्नत, और सुन्नत के बारे में हमने आपको बताया कि नबी पाक अलैहिस्सलाम का तरीका या आपकी आदात मुबारका जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ज़िंदगी में जिनको इख्तियार फरमाया, और फिर सुन्नत की भी हमने आपके सामने दो किस्में रखी, एक सुन्नत मौकिदा है, दूसरी सुन्नत गैर मौकिदा है। नफिल अमल जो है चौथा हुक्म हमने आपके सामने रखा, नफिल जो है इसको अगर अदा किया जाए तो सवाब है और अगर कोई छोड़ दे तो इस पर गुनाह भी नहीं है। ये तो हो गए अमल की अकसाम, ये वो अहकाम हैं जिनको करने की करने का हुक्म आया है और इनकी फजीलत आई है, इन पर अजर सवाब है, अल्लाह की बारगाह में दरजात हैं, और इनको अपनाने से अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में बंदा जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुर्ब को पाता है और उसकी बारगाह से बेपनाह अजर सवाब का मुस्तहिक ठहरता है। दूसरी तरफ आ जाएं, जिस तरह हमने अहकाम की बुनियादी दो किस्में आपके सामने जिक्र की, एक तो थी अमर यानी करने वाले काम, दूसरा नहीं यानी जिससे मना किया गया, जिससे रोका गया, और शरीयत ने उसको आपके लिए पाबंदी लगा दी कि आपने अपनी जिंदगी गुजारने के दौरान इन आमाल को अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बनाना, अगर बनाएंगे तो शरीयत की रूह से आप मुजरिम हैं, आप गुनाहगार हैं, अल्लाह की बारगाह से उसका गुनाह जो है आपके हिस्से में आएगा, और उसकी दुनिया के अंदर भी आफत है, वबाल है, और आखरत के अंदर तो उसकी बड़ी सज़ा है। वो नहीं वाले मामलात जो हैं वो क्या हैं, इनकी भी बुनियादी तौर पे जो नहीं अहकाम है या मनफी अहकाम हैं उनकी भी दो किस्में, पहली किस्म है हराम, दूसरी किस्म है मकरू। और ये लफ्ज़ आम तौर पर बोले जाते हैं, आपने इल्म दीन हासिल ना भी किया हो लेकिन आप इन अल्फाज से आशना ज़रूर होंगे, आपको मालूम होगा कि ये हराम ये मकरू, हराम मकरू, ये लफ्ज़ आम तौर पर बोले जाते हैं। तो हाजरीन और नाजरीन इकराम, हराम से क्या मुराद है? हराम का जो लफ्ज़ है ना या हुक्म जो है, आप यूँ समझ लें कि ये फ़र्ज़ की टक्कर पे, अमर में फ़र्ज़ और नहीं में हराम, ये दोनों एक दूसरे के मुतजाद हैं। अगर अमर में जो दर्जा हराम का है तो नहीं में वो दर्जा हराम का है, यानी ये करने का हुक्म है तो इससे बिल्कुल रोक दिया गया है, मुकम्मल रोका गया है कि इसे बिल्कुल नहीं करना, ये हराम है। तो हराम जो है इसका हुक्म किस तरह साबित होता है? इसका हुक्म साबित होने का तरीका भी ये है कि हराम दलील कतई से साबित है।
जो दलील कतई से साबित हो, जिससे मना किया गया हो और इस पर कुरान पाक की नस मौजूद हो, तो हम ऐसे अमल को शरई रूह से कहते हैं कि ये हराम है। जैसे शराब पीना कुरान करीम की नस से साबित है और ये अमल हराम है, तो शराब पीना हराम डिक्लेयर किया जाएगा। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी वजाहत हमारे दुरूस में आती रहेगी। और मनफी अहकाम में एक बात तो आ गई हराम, जिसके बारे में हमने आपसे कहा कि ये जो है फ़र्ज की टक्कर पर है, अमर के अंदर फ़र्ज है तो नहीं के अंदर जो है वो हराम है। और दोनों दलीलें कतई से साबित हैं, एक की तरफ करने का हुक्म है तो दूसरी तरफ से मना किया गया है, रोका गया है। और इसके बाद मनफी अहकाम की जो दूसरी किस्म है वो है मकरूह। ये लफ्ज़ भी फेमस है, आमतौर पर बोला जाता है। और हाजरीन, मकरूह जो है, इससे पहले तो एक अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। जब हम कहते हैं कि भाई ये काम मकरूह है, या नमाज के अंदर ये मकरूह है, या रोज़ा है तो रोज़ा इससे मकरूह हो जाता है, इससे मुराद ये है कि उस अमल के अंदर कराहत आ जाती है, उस अमल की सेहत जो है वो कमज़ोर हो जाती है। या इसको आप यूं समझ लें कि इसके सवाब का दर्जा गिर जाता है, इसके सवाब का दर्जा कम हो जाता है, तो जिसकी वजह से ये अमल मकरूह है। और मकरूह जो है वो सवाब के दर्जे को गिरा देता है और नापसंदीदा अमल है। आसान तौर पे आप यूं समझ लें कि हम कहते हैं ना भाई ये मकरूह है, तो इससे मुराद है शरीयत की रूह से नापसंदीदा अमल, जिसको शरीयत ने पसंद नहीं फरमाया, उससे रोका है। तो मकरूह जो है इसकी भी फिर दो तरह की किस्म है। एक मकरूह जो है वो मकरूह तहरीमी कहलाता है, और दूसरा मकरूह जो है मकरूह तंजीही कहलाता है। मकरूह तहरीमी ये असल में यूं समझ लें कि वाजिब की टक्कर पर है, जिस तरह हमने कहा ना वाजिब, तो वाजिब जो है असल में ये इस्तिलाह इस्तेमाल होती है अमर की तरफ, करने की तरफ, कि ये तुम पर वाजिब है ये काम करो। तो वाजिब की टक्कर पे नहीं के जुमरे में जो चीज आई है वो मकरूह तहरीमी है। मकरूह तहरीमी, इसकी तारीफ भी ये है कि जो दलील जन्नी से ममनू हो, जिससे रोका गया हो, और इस पर दलील जन्नी मौजूद है। तो हाजरीन और नाजरीन इकराम, वो अमल भी शरई रूह से मकरूह तहरीमी कहलाता है, और मकरूह तहरीमी अमल जो है ये मकरूह की एक किस्म है। तो दूसरी जो किस्म है वो है मकरूह तंजीही। मकरूह तंजीही ये हलाल तो नहीं लेकिन हलाल के करीब है, या छोटा मकरूह है। तो ये जो मकरूह है इसके बारे में ये कि इसको तर्क करना अफजल है, इसको छोड़ देना बेहतर है, लेकिन ये छोटा मकरूह है, या कराहत का हल्का दर्जा है, लेकिन शरई रूह से इसको भी नापसंद किया गया है और हुक्म यह है कि इस अमल से भी रुका जाए। तो हाजरीन, अहकाम के बारे में जो है आपने इस बात को समझ लिया कि हमारे पास जो हैं दो तरह के अहकाम हैं, एक हुक्म है आपको अमल करना है और दूसरा हुक्म है नहीं करना। और जो इस्तिलाहात अमर में इस्तेमाल हुई, फर्ज, वाजिब, सुन्नत और नफिल, तो नहीं में हराम और मकरूह, और मकरूह में मकरूह तंजीही और मकरूह तहरीमी, ये दो इस्तिलाहात इस्तेमाल हुई। हाजरीन इकराम, चूंकि ये इल्म दीन है और शुरू की गुफ्तगू में आपके सामने इस बात को वाजे किया गया, इल्म दीन ये अफजल इबादात में से है। और जिस तरह हजरत अबू जर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मेरे नज़दीक इल्म की मजलिस में हाजिर होना पूरी रात शब्बेदारी से बेहतर है। तो जहां हम दुनियावी इल्म हासिल करने के लिए तगो दो करते हैं, मेहनत करते हैं, भाग दौड़ करते हैं, और हम अपने बच्चों को दुनियावी तालीम दिलाने के लिए क्या क्या जतन नहीं करते, हम उनके लिए क्या क्या मुशक्कत नहीं उठाते, तो हाजरीन इकराम, ये दुनियावी तालीम हासिल करना, इससे दुनिया में फ़ायदा ज़रूर है और हमारे दीन में इससे ममानियत भी नहीं आई, और इससे तो बल्कि दीन को सीखने में आसानी मिलती है। लेकिन इस बात को आपके जहन में ये बात रासिख रहे कि इल्म दीन हासिल करना
ये भी फराइज का इल्म है कि फराइज का इल्म सीखना फ़र्ज़ है, वाजिबात का इल्म सीखना वाजिब है। तो आप तमाम की खिदमत में यह अर्ज़ है कि इस्लामी रूहानी मिशन के प्लेटफॉर्म से जो ऑनलाइन फ़हम दीन कोर्स कराया जा रहा है, इसमें जहाँ दरस कुरान आपके लिए रखा गया, दरस हदीस रखा गया, सुनन व आदाब रखे गए, इसी तरह आपके लिए एक मौजू दरस फिका का भी है जिसमें आपको अहकाम के बारे में बताया जाएगा। आज की हमारी क्लास फिका के तारुफ पर मबनी थी, चूँकि हमारे प्रोग्राम का वक्त मुख्तसर होता है और इंशाअल्लाह ताला हमारी जो दूसरी क्लास है वो ईमानियात और अकायद के हवाले से होगी। मैं अपने तमाम देखने वालों से ये अर्ज़ करूँगा कि आप इल्मे दीन के इस आसान तरीके को ज़रूर इससे इस्तेफादा हासिल करें और इंशाअल्लाह ताला आपकी आगाही के लिए आपके पास पोस्ट भी आती रहेंगी कि अगली क्लास का शेड्यूल क्या है, क्या टॉपिक है। और बराए मेहरबानी आप नीचे दिए हुए नंबर या नीचे जो हमारा जो आप देख रहे हैं इसमें कमेंट्स का जो बॉक्स है, इसमें आप अपने कमेंट्स देकर भी हमारी रहनुमाई ज़रूर फरमाएं। अल्लाह ताला हमें इल्म दीन हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा तौफीकी इल्ला बिल्ला।